चलो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्यारी ब्यूटीफुल बर्ड्स। ये देखते हैं ये कैसे चलती हैं। वाओ, कितना प्यारा बॉक्स है। अब हम इसको ओपन करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप देखिए। कल आपने देखा था डक का, और आज हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। वाओ, इसमें तो प्यारे प्यारे पैरट हैं। वाओ, इसके अंदर तो पेड़ भी हैं, और ये क्या चीज़ है पता नहीं। वाओ, देखते हैं अब। चलो सेल यहाँ पर। ओ, इसके अंदर तो 3 सेल लगेंगे। 1 2 3। तो हमारे पास हैं 3 सेल। अब हम इनको लगाते हैं स्टेप बाय स्टेप। 1 2 3। अब हम इसको कर देते हैं बंद। ये हो गया बंद। और अब हम देखते हैं इसको चालू करके ये कैसा दिखता है। अरे वाह, ये तो बहुत ही प्यारा है। वाह, और साथ में हम इसको भी चालू कर देते हैं। वाह, ये कितना प्यारा लग रहा है। आप देख पा रहे हो बच्चों। वाह, अरे ये क्या कर रही है, ये क्या कर रही है चिड़िया इसके अंदर। ओहो, नाइस। इधर देखो, इधर डक अपना ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है। और यहाँ पे ये देखो, हेलो हेलो, ये तो हेलो पे बोलती हैं। और हम इसको कहीं पे भी अपने घर में भी हैंग कर सकते हैं। ये देखो। और तुम्हारी क्या हाल चाल है। ये गई ऊपर। वाह, ये तो ऊपर भी जाती हैं डक भी। कितना प्यारा है। हेलो हेलो। यस, ये तो बहुत ही प्यारी है। ये बहुत प्यारी लग रही है, आप देख पा रहे हो। हेलो हेलो, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो। हेलो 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 हेलो। वाओ, और ये डक कैसे, कितना मज़ा आ रहा है यहाँ पर। हाँ, वाओ, इतने सारे खिलौने। ये आप देख पा रहे हो, कितने सारे खिलौने हैं आपके लिए। अरे आप क्यों रुक गए, चलो चलो। वाओ, हेलो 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 हेलो।